दोस्तों इस आदमी का नसीब तो डोली चाय वाला की तरह चमक गया। दरअसल अमेरिका के करोड़पति को लकड़ी का हिरन चाहिए था क्योंकि उसे अपनी नाराज बेटी को खुश करना था। करोड़पति ने इस आदमी से कहा, तुम मुझे एक लकड़ी का प्यारा सा हिरन बना के दो और अगर मेरी बेटी खुश हो जाती है तो मैं तुम्हें पूरे 5 करोड़ रुपया दूंगा। फिर क्या, ये आदमी 5 करोड़ का बात सुनते ही जी लगाकर काम करना शुरू कर देता है। दोस्तों कसम देने से तो सब लाइक कमेंट करता है। देखते हैं बिना किसी कसम के इस वीडियो को कौन कौन लाइक करता है। कई दिनों की करी मेहनत के बाद दुनिया की सबसे खूबसूरत हिरन तैयार है और इस हिरन को देखने के बाद करोड़पति की बेटी खुशी के मारे अपने पापा को जोर से गले लगा लिया।